रात को 12 बजे जब मेरा गेट खड़का और वहाँ पर था एक पार्सल जो कि था ये लीड। मुझे नहीं पता ये मैंने कब ऑर्डर करी, क्योंकि ये आई थी स्विगी इंस्टामार्ट से और मैंने इसको ऑर्डर करा ही नहीं था। पता नहीं ये मेरे पास कैसे आ गई और किसने भेजी, मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। पर जो भी था, इतना ज़्यादा अच्छा था ये प्रोडक्ट और मैंने पे भी कर दिया है इसका, क्योंकि मुझे एक ब्लूटूथ की ज़रूरत थी और एक बोट का ब्लूटूथ बहुत ज़्यादा अच्छा था मेरे लिए, तो इसलिए मैंने इसका पे कर दिया और ये वाला प्रोडक्ट ले लिया। और फिर बाद में मुझे पता चला कि अच्छा ये किसने करा है। प्लीज़ सब्सक्राइब